हेलो फ्रेंड्स, यहाँ पर देख सकते हो डम्स प्लास्टिक क्रेयॉन्स 20 ईयर सेट के बहुत ही शानदार क्वालिटी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। जिसकी क्वालिटी की बात करें बहुत ही शानदार क्वालिटी है, और पैकिंग की बात करें तो यहाँ पर बहुत ही शानदार पैकिंग यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। और इसके अंदर आपको 28 वैक्स क्रेयॉन्स देखने को मिल जाएंगे। जैसे गाइस यहाँ पर देख सकते हो बहुत ही शानदार कलर, बहुत ही शानदार पैकिंग के साथ में छोटे बच्चों को यूज़ करने के लिए बेस्ट क्वालिटी में आपको यहाँ पर वैक्स क्रेयॉन्स उपलब्ध किया जाएगा। वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कर लें।